दोस्तों यहाँ पर ये शर्मीली चिड़िया अपने सोने के अंडों को गर्म कर रही होती है। तभी वहाँ पर 4 चोर सोने के अंडे चोरी करने आ जाते हैं और एक लड़का रस्सी से खाना को बांधकर उस चिड़िया को उसके अंडे से धीरे धीरे दूर कर देता है। फिर वह चारों जाकर उस चिड़िया के अंडे चुरा लेते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। तभी राजू घर के पीछे जाकर अंडे को फोड़ता है तो उस अंडे से एक काला दानव निकलता है और वह काला दानव बहुत जोर जोर से हंस रहा होता है। तो यह देखकर राजू भैया बहुत ही डर जाते हैं और ये काला दानव राजू भैया को पकड़कर ले जाता है और एक ऐसी वाले बॉक्स में बंद करके उसके ऊपर कूदने लगता है। अंदर राजू भैया तो बर्फ की तरह जमने लगते हैं और तभी वह दानव वहाँ से चला जाता है। इधर दूसरा लड़का अंडा को लेकर घिस रहा होता है। तभी वहाँ पर लाल दानव प्रकट हो जाता है। फिर वह लाल दानव उस लड़के को उठाकर अपनी दुनिया में चला जाता है। दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब।